Our today's class is for 12th. Our subject, you know, is geology. Our today's topic is coal. What is a coal? Coal is also a fossil fuel, or we can try to understand in a way, coal is a hard rock. It is combustible rock which can be burned as a solid fossil fuel. So this coal is solid fossil fuel. As you know, in our daily life examples, you have seen in different parts of our country, coal is used as a fossil fuel in which we fulfill our needs, especially we use these coals for this fossil fuel in our domestic purposes. It is mostly carbon. This coal is, most part of the coal is carbon, but also some amount of hydrogen, sulfur, oxygen and nitrogen also in it. It is a sedimentary rock. This coal is sedimentary rock which is formed from peat. By the pressure of rocks laid down later on, this type of rock peat, when pressure is laid down on it due to the other layers of rocks which are upon this rock or on the top of this part of a rock, that is peat, it is a type of sedimentary rock. Coal is formed when dead plant matter decays into peat and is converted into coal by the heat and pressure. Deep burial over millions of years. Coal has its origin in the accumulation and partial decomposition of vegetative matter. It has been formed as a result of coalification of remains of plants. Just I have told you that this coalification, these layers which are one after the other on the remains of plants which are in the form of layers and presses, or we can say lay down a pressure on these remains of plants, with the result, due to pressure, this vegetative matter and other parts of plants get decomposed and decayed. First of all, when we see, the plants were subject to decay due to action of bacteria, and later due to geochemical changes which are inside the earth, chemical changes which happens under the surface of earth, under a thick cover of overlying sediments, when these overlying sediments lay down pressure on this vegetative cover which is below the layers, or we can say the sedimentary layer which is below the other layers of rocks, with the result, when this thick cover of overlying sediments, they transform this material, this vegetative cover or remains of plants which gets decomposed and decayed into a coal. So major coal, when we see major coal fields in our country lie in east west, starting from a point approximately 185 kilometers northwest of Kolkata and stretching east westwards. We will discuss these coal fields in the next class, but here we simply try to understand what is a coal and how it is formed. Simply, ये जो हमारा coal है, ये एक hard rock होता है. आपने देखा होगा, जैसे हम अपने domestic purpose के लिए इसको इस्तेमाल करते हैं, अपने घरों में, अपने चूल्हों में इसको जलाते हैं. आपने बाकी हमारे जो मुल्क के बाकी रियासत है, वहाँ पे जो छोटे छोटे ढाबे होते हैं, जो या होटल होते हैं छोटे, वहाँ इस्तेमाल करते हैं इस कोल को दाल बनाने के लिए या चाय बनाने के लिए.
वही कोल एज अ फॉसिल फ्यूल, सॉलिड फ्यूल जो हीट प्रोवाइड करता है, जिस हीट की वजह से हम अपने रोजमर्रा के खाने के जो अखराजात है वो पूरा करते हैं। ये जो कोल, ये जो मैंने बताया, एक सॉलिड फ्यूल है, इसमें मोस्टली जो पार्ट होता है इस कोल में वो कार्बन होता है, कभी कभी कुछ अमाउंट जो इसमें हाइड्रोजन, सल्फर या ऑक्सीजन और नाइट्रोजन का कुछ अमाउंट भी हो सकता है। ये कोल जो है हमारी, ये सेडिमेंटरी रॉक होती है, इट इज ए सेडिमेंटरी रॉक। किस तरीके से, पहले ये जो पीट की शक्ल अख्तियार कर लेता है, जब पहले पहले कोल बन जाती है हार्ड रॉक तो पीट की शक्ल, बाद में प्रेशर की वजह से जब मेटामॉर्फिज्म हो जाता है या जब बड़े पैमाने पे इसका बोरियल हो जाता है, बोर नीचे तक मिलियंस आफ्टर मिलियंस ऑफ ईयर्स इसको क्या हो जाता है, डीप बोरियल की वजह से, हीट और प्रेशर की वजह से, ये जो डिके और ये प्लांट का मटेरियल जो होता है ये डिके हो जाता है, डिकम्पोज हो जाता है और कन्वर्ट हो जाता है पीट की शक्ल में। ये पीट भी एक टाइप का कोल होता है, पीट शक्ल में होता है, कन्वर्ट होता है, बैग में ये कोल का शक्ल अख्तियार कर लेता है जब हीट और प्रेशर की वजह से, ये आफ्टर मिलियंस ऑफ ईयर्स, आफ्टर इट इज बोरियल, आफ्टर मिलियंस ऑफ ईयर्स ये चेंज हो जाता है कोल की शक्ल में। कोल का बेसिकली ऑरिजन जो है एक्यूमुलेशन एंड पार्शियल डिकम्पोजिशन का, जो वेजिटेटिव हमारे पास वेजिटेटिव मैटर होता है, स्वयं भी एनवायरमेंट होते हैं, वो जब आहिस्ता आहिस्ता उसके ऊपर जब सेडिमेंटेशन चढ़ जाते हैं, लेयर्स, जब सेडिमेंटरी रॉक्स के लेयर्स चढ़ जाते हैं आहिस्ता आहिस्ता, ये जो आफ्टर मिलियंस ऑफ ईयर्स ये जो लेयर्स होते हैं इसका एक थिक कवर बन जाता है, एक मोटा सा कवर चढ़ जाता है सेडिमेंटरी रॉक्स का, और जो प्लांट रिमेन्स ऑफ प्लांट्स और जो वेजिटेटिव कवर है पूरा सारा कुछ ये इसके नीचे दब जाता है ज़मीन के अंदर, या तो एक्शन ऑफ बैक्टीरिया की वजह से या जियोकेमिकल चेंजेस की वजह से। जब ये इस मोटे कवर के नीचे पहले पीट की शक्ल अख्तियार कर लेता है, बाद में यही कोल जो है जो सेडिमेंटरी रॉक की शक्ल में होता है, डिके और डिकम्पोज हो जाता है, ये पहले पीट की शक्ल अख्तियार कर लेता है, बाद में ये कोल की शक्ल प्रेशर और हीट की वजह से कोल। आपने जब यहाँ पे मैंने आपको दिखाया, यहाँ दोनों तरफ से जब सिट्रस या मेटामॉर्फिज्म हो जाता है, हार्ड रॉक कोल सबसे नीचे होता है, इसके ऊपर जो रॉक बन जाती है सॉफ्ट ब्लैक कोल जो हम इंडस्ट्रीज में इस्तेमाल कर लेते हैं, इस या पावर हाउसेज में इस्तेमाल कर, ये जो नीचे हार्ड रॉक ये इंडस्ट्रीज में करते हैं, और जो सॉफ्ट टाइप की कोल ये हम हाइड्रोपावर जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए, या इसी तरह से जब यहाँ पे भी कंपैक्शन आता है उस इसके ऊपर जो लेयर बन जाती है सॉफ्ट ब्राउन टाइप की कोल होती है, मॉडरेट एनर्जी या मॉडरेट एनर्जी डेवलप करने के लिए ये बन इस्तेमाल कर लेते हैं हम। इसी तरह से यहाँ जो टॉप लेयर पे पार्शियली आल्टर्ड मटेरियल जो है उसको हम लो एनर्जी यूनिट्स के लिए इस्तेमाल करते हैं। सबसे बेहतरीन टाइप का कोल जो है, तीन टाइप्स के कोल है, एनार्थसाइट, इसी तरह से बिटुमिनस टाइप ऑफ कोल है, और लिग्नाइट। सबसे जो जिसमें सबसे ज़्यादा कंटेंट होता है वो है एंथ्रासाइट कोल। एंथ्रासाइट कोल टाइप जो है इसमें ज़्यादा कार्बन का, ये ऑन द बेसिस ऑफ परसेंटेज ऑफ कार्बन वी डिवाइड दिस कोल ऑन द परसेंटेज ऑफ कार्बन प्रेजेंट इन दैट कोल। सो एनार्थसाइट में सबसे, एंथ्रासाइट जो कोल है इसमें सबसे ज़्यादा परसेंटेज कार्बन कंटेंट क्या होता है, और सबसे ज़्यादा यही कोल है जो हीट ज़्यादा देता है। वायल एज इसके वह जो बिटुमिनस टाइप ऑफ कोल है, बिटुमिनस के भी दो टाइप के होते हैं, लेकिन ओवरऑल हम इसको बिटुमिनस ही कहते हैं। बिटुमिनस जो कोल है दूसरे नंबर पे है परसेंटेज, इसके बाद जो है लिग्नाइट, लिग्नाइट कोल तीसरे नंबर पे। तीन टाइप्स ऑफ कोल होते हैं जिनको हमने कैटेगराइज किया ऑन द बेसिस ऑफ परसेंटेज ऑफ कार्बन कंटेंट प्रेजेंट इन देम। सो दिस वाज द सिंपली इंट्रोडक्शन टॉपिक रिगार्डिंग द कोल, व्हाट इज कोल, हाउ इट इज फॉर्मड deep inside the earth after millions of due to decay and decomposition of organic matter or plants or due to the action of bacteria. These coals have been formed due to the qualification of remains of plants. So ye jo geochemical changes ki wajah se hote hai, jo overall jo
ये इसकी इंट्रोडक्शन थी, सिंपल थी, और नेक्स्ट क्लास में हम कोशिश करेंगे और बहुत सारे चीज़ें जानने के लिए, या व्हाट इज़ द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कोल इन आवर कंट्री इंडिया।